वॉइस प्रॉब्लम मम्मी। हाँ लीला। यार अब तो मुझे भी आ रही है यार। डन। चलिए, वॉइस आ रही है। डन डन डन। थैंक यू बताने के लिए। मैंने काफियों के नाम ले लिए, ठीक है। अब कोई ये नहीं बोला मैडम मेरा नाम लेना, क्योंकि मैंने बहुतों के नाम ले लिए। अब आवाज नहीं आ रही तो मैं क्या करूं, है ना। चलो, गुड आफ्टरनून, नमस्कार, सत श्री अकाल, राधे राधे, जय श्री राम और वालेकुम अस्सलाम। ठीक है, आ रही है। चलिए, थैंक यू सो मच, थैंक यू। रासायनिक समन्वय तथा एकीकरण, केमिकल कोऑर्डिनेशन एंड इंटीग्रेशन, आपके नीट पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर और इंटरेस्टिंग भी। ठीक है, मुझे ऐसा लगता है ना कि ये चैप्टर इंटरेस्टिंग है। अगर थोड़ा सा याद आ रही है, आ जाओ मेरे पास, मैं गोद ले लेती हूँ तुम सबको। ठीक है,